दोस्तों फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे नया वीडियो में। तो चलिए सुनते हैं कुछ ब्रांडेड फोन की स्पेशल रिंगटोन। तो रिमूव कीजिए हेड और ईयरफोन अच्छे क्वालिटी ऑफ साउंड के लिए। तो बिना किसी देर के आइए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये था कुछ ब्रांडेड कंपनी की ऑफिशियल रिंगटोन। तो इनमें से कौन सा रिंगटोन आपको ज़्यादा अच्छी लगी कमेंट में जरूर बताएं और साथ में चैनल को सब्सक्राइब करें। और हाँ ये भी बताएं कि आप कौन सा ब्रांड की फ़ोन इस्तेमाल करते हैं।